डॉक्टर नईम जफर है, बच्चों का डॉक्टर। और मैं बात कर रहा था जो तब्दील होते हुए मौसम में नज़ला ज़ुकाम बुखार होता है, तो नज़ले ज़ुकाम के लिए क्या करना है और खांसी के लिए क्या करना है। देखिए, एक तो पहली बात यह है कि ये वायरस का होता है। वायरस का होने का मतलब यह है कि इस पे चाहे कितना भी ज़्यादा ज़ुकाम बह रहा हो, खांसी कितनी भी ज़्यादा हो, कोई एंटीबायोटिक किसी तौर पे भी असर नहीं करेगी। लिहाजा खुद से भी कोशिश करें ना शुरू करें, और अगर डॉक्टर भी आपको तजवीज़ करता है तो उससे एक दफ़ा पूछें कि क्या ये ज़रूरी है या नहीं। ये मैं पहले भी बता चुका हूँ। दूसरी चीज़ ये है कि उसके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है कि बच्चे की जो है उसको पानी बहुत ज़्यादा पिलाते रहें ताकि उसका हलक खुश्क ना हो। उसकी नाक साफ़ रखें। छोटे बच्चों में ख़ास तौर पे ये प्रॉब्लम होती है और बाज़ औक़ात हमें बल्ब सकर इस्तेमाल करना पड़ता है, क्योंकि आम तौर पे 2 साल से पहले हम नाक के कतरे भी नहीं डालते। तो अगर ज़्यादा बड़े बच्चे हों तो नाक के कतरे भी डाले जा सकते हैं, लेकिन छोटे बच्चों में सेलिनेस के कतरे से नाक साफ़ की जा सकती है। खांसी के लिए जो बड़े बच्चे 2 साल से बड़े हों उनमें कभी खांसी की शरबत दे देते हैं, लेकिन सबसे अच्छा इलाज जो है वो है कि उसको जोशांदा दें, उसको ज़्यादा पानी पिलाएं, उसको कोई कहवा दे दें या इस तरह की चीज़, यखनी, ये चीज़ें जो हैं हर्बल, यही बेहतर हो जाती हैं। और साथ लेकिन पैरासिटामोल दे दें ताकि बच्चे के अगर जिस्म में दर्द हो रहा हो तो वो ठीक हो जाए।